दोस्तों, चूंकि छींक आने के बाद इंसान में चुस्ती पैदा हो जाती है, वो फ्रेश हो जाता है, इसलिए छींक को शरीयत में पसंद किया गया है। हदीस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला छींक को पसंद करते हैं। अगर किसी को जब छींक आवे तो वो अपने मुंह पर कपड़ा या इसी तरीके से हाथ रख ले ताकि थूक वगैरह किसी पर उड़े नहीं, और छींक की आवाज़ को जहां तक हो सके पस्त और हल्का करने की कोशिश करे। अब जब किसी को छींक आ रही है तो छींकने के बाद वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे। मेरे पास वाले ने सुना अल्हम्दुलिल्लाह तो जवाब में यरहमुकल्लाह कहेगा, और उसने यरहमुकल्लाह कहा तो छींकने वाला उसके जवाब में यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम कहेगा। अच्छा, अगर छींकने वाले ने अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहा तो अब सुनने वाले पर यरहमुकल्लाह कहना ज़रूरी नहीं है। इसी तरीके से छींकने वाले को 3 मरतबा छींक तो आ गई, चौथी मरतबा भी आ रही है, तो अब जवाब देना ज़रूरी नहीं। 3 मरतबा तक तो हो सकता है छींक हो, फिर और ज़्यादा आ रही है तो फिर ये नज़ला और ज़ुकाम है,